अस्सलाम वालेकुम, लैलस किचन में आपका वेलकम है। सर्दियां शुरू हो गई हैं, हर तरफ खांसी नज़ले ज़ुकाम का मौसम चल रहा है। तो ये मेरे पास पुदीने की चंद पत्तियां हैं। आज हम आप लोगों को इसका इलाज बताएंगे, रेमेडी बताएंगे। ज़बरदस्त होगी, जो कि आपने कभी भी यूज़ नहीं की होगी। एक बार के इस्तेमाल से आपकी आधी बीमारी तो यहाँ पे चली जाएगी। एक इस्तेमाल से दूसरे इस्तेमाल पे आप बिल्कुल ठीक ठाक और क्लियर हो जाएंगे। लीमू है, एक अदद छोटी इलायची, 1 कप के लिए, सिर्फ 1 कप के लिए, और ये है दालचीनी। ठीक हो गया। ये 3-4 चीजें हैं, और एक लास्ट में एक चीज है, वो मैं आगे चलकर बताऊंगी क्या डालना है। तो रेमेडी को हम स्टार्ट करते हैं। ये है हमारे पास शहद, लास्ट में ये इस्तेमाल करना है। ये बहुत ही जबरदस्त रेमेडी आपने पूरी देखनी है। ठीक हो गया, चलते हैं किचन में और बनाते हैं रेमेडी। आगे हम किचन में 1 कप आपने पानी लेना है। अगर आपने 1 कप लेना है तो इसको हमने बॉईल करना है। जब ये ½ कप बच जाएगा, बॉईल हो गया है, इसमें हमने लेमन के टुकड़े डालने हैं। 1 लेमन का टुकड़ा था, उसके हमने छोटे छोटे पीसेस कर दिए हैं। ये अब हम इसके अंदर डाल देंगे। लेमन क्या करता है, लेमन के अंदर काफी ज्यादा प्रॉपर्टीज हैं। उसके बाद ये जाएगी दालचीनी का टुकड़ा। 1 कप के लिए बना रही हूँ, 2 कप के लिए बनाना है तो 2 टुकड़े डालने हैं, 2 इलायचियां डालनी है, 2 लीमू डालने हैं। 3 कप बनाने हैं तो 3 इलायची डालनी है, 3 दालचीनी के टुकड़े और 3 लेमन डालने हैं। इस तरह से आपने जितने कप बनाने उतनी ज्यादा क्वांटिटी बनानी है, डालनी है। ठीक हो गया। ये चीजें आप नोट क्या करें, ये ना हो कि गड़बड़ कर दें। उसके बाद 4-5 पत्तियां फ्रेश पुदीना, बस जनाब ये वाली चीजें थी। और इसका हम बना रहे हैं कहवा, कहवा जो कि बहुत ही जबरदस्त है। बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं, और ये बहुत ही ज़बरदस्त है। एक बार इस्तेमाल करें, अगर आपको फ़र्क ना पड़े तो चैनल छोड़ के चले जाएं जनाब। ये गारंटी के साथ है, क्योंकि मैंने खुद यूज़ किया। एक दिन मेरा गला ख़राब था तो मैंने ये बना के पी लिया, एक ही दिन में आराम हो गया। और जिसको ज़्यादा खांसी नज़ला ज़ुकाम होता है तो वो 2-3 दिन इस्तेमाल करें और जान छुड़ाएं अपने खांसी नज़ले ज़ुकाम से। बॉयल जो है हो रहा है। अगर आपने 1 कप बनाना है तो 2 कप पानी या 1.5 कप पानी डालें, क्योंकि ये हमने इसको इतना बॉयल करना है कि ये आधा बच जाए। ये बॉइलिंग प्रोसेस आप देख रहे हैं, मीडियम फ्लेम के ऊपर हमेशा बॉयल करना है। और साथ में क्या करना है आपने, ये नहीं है कि इसको छोड़ देना है, थोड़ा थोड़ा हिलाते जाना है, थोड़ा थोड़ा, ताकि लीमू के जो टुकड़े हैं ऊपर नीचे होते रहें। और थोड़ा सा ये थोड़ा सा कड़वा होगा, लेकिन जब हम इसके अंदर शहद डालेंगे तो मीठा हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये बहुत ज़बरदस्त होने वाला है और आपने ये ज़रूर ट्राई करना है। सर्दियों के स्टार्ट में तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आप चाहे आपको खांसी नज़ला ज़ुकाम है या नहीं है, तब भी आप इसको बना के पी लें, तो ये एडवांस जो है आपकी खांसी नज़ले को रोक लेगा। ये बहुत ही ज़बरदस्त है। ये देखें, इस तरीके से आपने करते जाना है। सॉरी, ज़बान लुढ़क जाती है। तो ये देखें, आपने चम्मच जो है चलाते जाना है। ये देखें, इसका कलर थोड़ा सा येलो होगा, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं होगा। ये येलो कलर भी लेमन की वजह से ही हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने जो है सारे टुकड़ों को ऊपर नीचे कर लिया है, ताकि इनकी सारी जो खसूसियात हैं वो पानी के अंदर आ जाएं। और एक जगह पे पड़े रहने से ना उसका नीचे वाले जो पार्ट्स होते हैं वो बॉयल होते रहते हैं, ऊपर वाले पार्ट्स नहीं होते। ये मैं दिखा दूं, ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो आप समझ जाएं कि आप जो है ये हमारा कावा बनकर तैयार हो गया। आपने लेमन को चेक करना है, लेमन अगर सॉफ्ट हो गए हैं तो समझे बॉयल हो चुके हैं। 1 कप पानी था, अब ये मेरे पास आधा कप रह गया है। ये मैं सिर्फ अपने लिए बना रही हूँ, क्योंकि मैंने आधा कप पीना है। आधा जो है मैंने पहले पिया था एक दिन, और आधा कप आज बना के पी रही हूँ। वैसे मेरा गला ख़राब नहीं है, वैसे मैंने एडवांस जो है इसकी बुकिंग कर ली है। ये देखें जनाब, ये हो गया। अब हम इसको छान लेते हैं। छानने के बाद फिर क्या करना है और पीना कैसे है, ये मैं आपको आगे चलकर बताती हूँ। ये आप देखें, अब अगर आपका नाक बंद है नज़ले की वजह से, गले में खराश है, उसकी वजह से आपके जो फेफड़े हैं वो अफेक्ट उन पे आ रहा है, तो आपने ये पीना है। बिल्कुल
इस तरीके से बनाना है। ये बिल्कुल तैयार है। ये देखिए थोड़ा सा येलो कलर हुआ है इसका। 1 कप आपने रात को सोने से पहले इस्तेमाल करना है, मतलब पीना है। अब हमने लास्ट में ये शहद है हमारे पास आधा कप कहवा है तो आधा चम्मच शहद जाएगा। ठीक हो गया। क्वांटिटी आपने नोट करनी है। अगर आपके पास 1 कप कहवा है तो आपने 1 चम्मच शहद इस्तेमाल करना है। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं थोड़ी सी इसके अंदर शुगर डाल दें, चीनी, वो वाली शुगर नहीं, चीनी डाल दें, क्योंकि बच्चे जो हैं ये इसमें थोड़ा सा कड़वाहट होती है नींबू के छिलके की वजह से। हम बड़े हैं हम तो पी लेते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं 10 साल से ऊपर के जो बच्चे हैं उनको आप ये दें, ये उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आप छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो लेमन थोड़ा सा डालें, 1-2 टुकड़ा डालें, पूरा लेमन नहीं डालना। कहवा बिल्कुल तैयार है। आपने ये 1 कप रात को सोने से पहले पीना है। उसके ऊपर आपने कुछ भी इस्तेमाल नहीं करना, कोई पानी वगैरह, कोई दूध वगैरह कुछ भी नहीं पीना। बल्कि अगर आप बेड पे लेट रहे हैं, सो रहे हैं, तो आपने ये वाला 1 कप पी लेना है। अगर आपका बच्चा 10 साल का है, आधा कप दें। अगर उससे छोटा है उस मिकदार से आप इसको कम या ज्यादा कर सकते हैं। ठीक हो गया। अगर आप खुद पी रहे हैं, बड़े हैं, 1 कप पी के फिर आप सो जाएं। ठीक हो गया। पीना इसको इसी तरीके से है। ये नहीं है कि इसके पीने के बाद आपने दूध पी लिया, कोल्ड ड्रिंक पी ली, कुछ भी, या कुछ चाय वगैरह पी ली, ये बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करनी इसके बाद। ये उस वक्त इस्तेमाल करना जब आप सो रहे हो। 1 कप सुबह उठ के आप मुझे मैसेज कीजिएगा। ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।